हेलो पेरेंट्स। मेरा नाम है डॉक्टर नीरज गुप्ता और अभी हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा सीजनल वेरिएशंस आ रहे हैं। तो लास्ट 3 to 4 मंथ्स, लास्ट 3 से 4 महीने से हमने बहुत सारे निमोनिया के केसेस देखे हैं। तो निमोनिया का एक्चुअल मतलब या निमोनिया का डेफिनेशन क्या होता है? तो जब भी फेफड़े के कोई भी एक अ, टुकड़े में या कोई भी एक लोब में अगर सूजन हो जाती है तो उसे निमोनिया कहा जाता है। तो निमोनिया जो रहता है वो बच्चे को, जब भी निमोनिया होता है तब बच्चे तेज़ी तेज़ी से सांस लेते हैं, बच्चे बेचैन रहते हैं, चिड़चिड़ करते हैं, दूध नहीं पीते हैं। 6 महीने से कम के बच्चे रहते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा बाहरी लक्षण नहीं होते, उसमें बस बच्चा दूध पीना कम कर देता है। तो ख़ास करके हमें अवेयरनेस या कैसे हम हमारे बच्चों को निमोनिया से या तो फिर जो वायरल इन्फेक्शंस अभी फैले हुए हैं उनसे बचाए, उसके लिए एक अवेयरनेस वीडियो है। तो सबसे पहली चीज़, जब भी आप घर से बाहर से घर पे आते हैं तो जो भी शर्ट, अपने बच्चे को गोद में लेने से पहले जो भी आपने शर्ट पहना हुआ है या जो भी कपड़े पहने हुए हैं, सबसे पहले उनको चेंज करना है, अच्छे से हैंड वॉशिंग करना है और हैंड वॉशिंग करने के बाद बच्चे को गोद में लेना है। दूसरी चीज़, हैंड वॉशिंग हो सके उतना अच्छे से करिए। अगर आपके आस पड़ोस में किसी बच्चे को सर्दी खांसी की दिक्कत है, सर्दी खांसी की बीमारी है, तो उनको कहिए कि अपने बच्चे को जल्दी से जल्दी कंसल्ट करें और सही ट्रीटमेंट लें। ओवर द काउंटर या तो फिर खुद जाके मेडिकल स्टोर से दवाई लेना मैं जनरली रिकमेंड नहीं करता। दूसरी चीज़, अभी धूल धुआं से कैसे बचा सकते हैं बच्चों को? धूल धुएं से हमें बच्चों को एक खुले वातावरण में रखना है। बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड एटमॉस्फेयर, कंजेस्टेड एरियाज़, उससे हमें हो सके तो बच्चों को अवॉइड करना है, क्योंकि कंजेस्टेड एरिया में बहुत सब बड़े बच्चे, बुज़ुर्ग, फिर पेरेंट्स, उन सबको खांसी रहती है। तो उसकी वजह से क्रॉस इन्फेक्शन होता है और वो बच्चे को माइनर वायरल इन्फेक्शन कर सकता है और निमोनिया कर सकता है। अगर हमारे घर में किसी फैमिली मेम्बर को सर्दी खांसी है तो जो कोविड प्रिकॉशंस हम लेते थे, मास्क पहनते थे, हैंड वॉश अच्छे से करते थे, नींबू पानी पीते थे, वो हमें करना चाहिए। तो दूसरा जो प्रेसिपिटेट करता है, तो घर पे हम जनरली धूप करते हैं, अगरबत्ती करते हैं, मच्छरों से बचने के लिए गुड नाइट ऑल आउट वगैरह लगाते हैं। तो ऑल आउट वगैरह जो भी है, हो सके अपना बेड से दूर रखना है। अगरबत्ती जब बच्चा घर पे रहता है उस टाइम पे नहीं लगानी है। और अगर जैसे खाने के टाइम में हम छौंक लगाते हैं या गुजराती में वगार बोलते हैं, तो जब बच्चा घर में रहता है उस टाइम पे नहीं करो तो अच्छा है, क्योंकि कई बार उसकी भी स्ट्रॉन्ग स्मेल की वजह से बच्चे को खांसी ट्रिगर होती है। दूसरा, अपने घर के जो भी डोर्स और विंडोज़ रहते हैं वो हर 2 से 3 घंटे पे आप ओपन कर सकते हो, ताकि क्रॉस वेंटिलेशन आपके घर का अच्छे से बना हुआ रहे। दूसरी चीज़, घर पे जब भी आपके, या तो अगर आप झाड़ू लगा रहे हैं या आपके बाई मासी या जो भी आया मासी जब भी घर को स्वीप कर रहे हैं, तो हमें ये कोशिश करनी है कि उस टाइम पे बच्चा उस रूम में ना रहे, क्योंकि वो स्वीपिंग करते समय भी जो झाड़ू के पार्टिकल्स रहते हैं या डस्ट के पार्टिकल्स रहते हैं वो बच्चे को नुकसान कर सकते हैं। घर में कॉकरोचेस अगर है तो कॉकरोचेस की वजह से भी कई बार बच्चों को एलर्जीज़ होती है और उसकी वजह से सर्दी खांसी होती है। तो ये थे कुछ बेसिक चीज़ें जो हम कर सकते हैं बच्चों को सर्दी खांसी ना हो उसके लिए। अगर आपके कोई सवाल है तो आप डेफ़िनेटली मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।